देखिए, वाहन जांच के दौरान बलथरी चेक पोस्ट पर पंजाब नंबर की एक ट्रक थी, जिसको चेक करने पर पाया कि उसमें कफ सिरप जा रहा है और उसमें लगभग पूरी ट्रक भरी हुई थी, लगभग 900 पेटी है। गिनती के उपरांत उसमें 900 कार्टून पाया गया है, जिसमें कुल 1,08,000 बॉटल है। प्रत्येक 100 ml का कफ सिरप है, जो बिहार में प्रतिबंधित है। सर कहाँ से कहाँ जा रहा था ये मतलब उसके जो कागज़ उसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है, ये चंडीगढ़ से चला है और कुमारगंज वेस्ट बंगाल जा रहा है। तो लगभग कितने का अनुमान लगाया जा सकता है? देखिए, एमआरपी के अगर एमआरपी से कैलकुलेट करते हैं तो करीब 1,83,00,000 रुपए का ये मूल्य का कफ सिरप है। गिरफ्तारी भी किसी को हुई है? हाँ, एक गिरफ्तार हैं जो मोहाली जिला के रहने वाले हैं, पंजाब के। नाम है उनका जिगतार सिंह। क्या नाम हुआ? मैं प्रकाश चंद, निरीक्षक मद्य निषेध, बलथरी चेक पोस्ट।